अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारे पास एक फ़ोन आया था X650 जिसके साउंड में प्रॉब्लम था। ये फ़ोन साउंड नहीं देता था। तो इधर बेसिकली 3.6 वोल्टेज तक बन रहा था, VPH जो पावर है। लेकिन हमने जब इसका आईसी उठा कर ये चेक किए तो ये वोल्टेज नहीं बन रहे थे जो हमारे VPH होते हैं। तो आपने आईसी उठा के चेक करने हैं। ये वोल्टेज अगर नहीं बन रहा है तो आप इधर से एक इसकी इनपुट का जंपर कर सकते हैं। ये इधर एक कैपेसिटर होता है, वो अभी काफ़ी शौक वालों के साथ ये हो के आया तो उन्होंने ये तोड़ दिया कैपेसिटर। एक कैपेसिटर की इस साइड पे आप एक जंपर देंगे और दूसरी साइड यहाँ पे आप एक जंपर देंगे VPH में। अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ इसका साउंड चल रहा है कि नहीं चल रहा। माइक्रोस्कोप में था तो नीचे ले आता हूँ। RS फ़ोन पकड़े ना। मैं आपको इसका साउंड चेक करवा देता हूँ। इस तरह के दोस्तों छोटे छोटे जो मसले होते हैं उनकी वजह से भी काफ़ी प्रॉब्लम बनता है। उधर वोल्टेज बन रहे थे तो उस पर किसी ने तवज्जो नहीं दी। मैंने आईसी उठाकर उस पर GR चेक की तो GR नहीं बन रही थी। जो हमारे VDD के पॉइंट होते हैं आईसी के नीचे, उन पे हमारी GR नहीं बन रही थी। तो फिर आप बाहर से वोल्टेज भी दे सकते हैं सप्लाई से। अगर आपका फ़ोन चलता है तो फिर आप बाद में पतरी वगैरह उतार कर यहाँ से एक जंपर कर सकते हैं। ये हमारे फ़ोन ओल्ड मॉडल हैं और ये ना टाइम बहुत ज़्यादा लेते हैं ऑन होने में। मैं आपको दोस्तों ये रिंगटोन में जाकर ना ये देखें दोस्तों, ये हमारा मसला हल हो चुका है। इस तरह X650 मॉडल में आप मसला हल कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।